अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सामी सलीम। दोस्तों आज हम ना रिव्यू करने जा रहे हैं और अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं जीपस के स्पीकर्स के, जिनका मॉडल है यार बड़ी मुश्किल मार के रट्टा मारा था, फिर भूल गया हूँ। GMS8425। तो 2 दिन पहले ऑर्डर किए थे, फाइनली स्पीकर्स हमारे पास हैं। तो स्पीकर का डब्बा मैंने रख लिया पास, छुरी फेरने लगा हूँ अभी मैं। आधे भी छुरी फेरते हैं इनको। स्पीकर तो हो गया हमारे बाहर। छुरी कहाँ गई मेरी? छुरी फेरे से बात चला गई। ये हमारे स्पीकर आ गए, एक एक करके निकाल लेते हैं। डब्बे के अंदर जो है एक्सेसरीज है। ये आपका माइक आ गया, उसके अलावा आपके पास है ये फर्नीचर जो भी है। ये इसका वॉल्यूम, बेस, ट्रबल, इको, माइक, ब्लूटूथ भी है। माइक हमने पहले सेट कर लिए। स्पीकर हमने कर लिया पावर ऑन, सही है। तो अभी ब्लूटूथ पे मैंने सेटिंग की है इसकी। ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं, तो ब्लूटूथ हो गया हमारा कनेक्ट। ब्लूटूथ के अलावा इसमें आपका SD कार्ड भी लगता है, USB भी है, माइक तो है ही है। उसके बाद जो है रेडियो भी है इसमें। अभी मैं गाना प्ले करने लगा हूँ, आवाज़ चेक करते हैं खुद भी और आपको भी चेक करवाता हूँ। दूजा गड्डी चो दो किते हथियार ले तेरी जान दा दुश्मन शहर सड़ा ते तू जट्टी दी जान तेरी जान दा दुश्मन शहर सड़ा ते तू जट्टी दी जान। साउंड चेक कर लिया हमने। 250 रियाल में अगर इतना साउंड और इतनी बेस मिल रही है ना, तो मेरे ख्याल से बेहतरीन है। अगर आप पाकिस्तान में ढूंढ रहे हैं तो फिर तो इससे सस्ते में इसके जैसी बेस मिल जाएगी। लेकिन अगर आप बाहर के मुल्क रह रहे हैं, दुबई, सऊदी अरब, तो 250 रियाल में इतनी बेस जो है ना बेहतरीन है। और साउंड भी काफ़ी है, आवाज़ जो है अच्छी खासी आवाज़ है इसकी। अब इसका जो है माइक चेक कर लेते हैं। हेलो हेलो हेलो। माइक तो इसका जो है ना महफिलों में लगने वाला है। हेलो हेलो हेलो। इको सिस्टम भी दिया हुआ इन्होंने, आपकी मर्जी है, जितना मर्जी बढ़ा लो। हेलो हजरात, एक जरूरी स्पीकर में जो है, इस माइक में जो है हम गाना गा के देख लेते हैं। वैसे जो ये जो स्पीकर है ना, ये महफिलों में ज़्यादा यूज़ होंगे तो वहीं पे अच्छा लगेगा जो इसकी साउंड क्वालिटी है इको के साथ। लेकिन हम अपना पंगा तो जरूर करेंगे ना। हेलो हेलो हेलो। बिछड़े तो भी कल परसों थे। तो मेरे ख्याल से जो है ना
इतने पैसों में इतना ठीक है। अगर आप लोग भी लेना चाहे तो नून पे इसका बेस्ट रेट चल रहा है। वैसे सऊदी अरब में जितनी भी वेबसाइट है वहाँ पे ये महंगे हैं। आप मार्केट में भी लेने जाते हो वहाँ पे भी महंगे हैं। ठीक है, फिर वीडियो आज की होगी ख़त्म। कोई न्यू चीज़ लेके आऊँगा फिर डालूँगा। तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। पहली वीडियो है तो गलती कोताही जो है वो माफ़ करना। चलो ठीक है, खुदा हाफिज़।